पता नहीं किस रीजन की वजह से, पर आज मेरे को बीजीएमआई में साउंड नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने इस बंदे को नॉक और फिनिश, नॉक करके मतलब फिनिश करके और इस गेम को रीस्टार्ट किया, तब जाके मेरे को कुछ साउंड आया। फिर उसके आगे का क्लच आप देखो। क्लच अच्छा लगा हो ना ब्रो, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो।